वेल डन। बॉस का तालियां होनी चाहिए यार हमारे लिए। आज हमने ये वाकई साबित कर दिया कि हम सच्चे मुसलमान कहलाने के लायक हैं। अरे हर गुनाह के पीछे शैतान नहीं होता। अरे एक बार अपने दिल पे हाथ रख के मुझे बता दो, क्या तुमने कभी मरना नहीं है? क्या तुमने अपने रब को जवाब नहीं देना? क्या तेरे घर से आज तक कभी कोई मैयत नहीं उठी? किस बात की अकल है तुम्हें? हाँ? अरे मट्टी का बना आज मट्टी के ऊपर है, कल